हेलो एवरीवन। इनका भी कान का होल काफ़ी बड़ा हो गया है, तो ये एयर लुक के लिए मेरे पास आए हैं। आप लोग वीडियो पे बने रहिए। फाइनली इनका ईयर लुक हो गया है, तो आप देख सकते हैं। कोई दिक्कत हुआ आपको ईयर लुक कराने में? नहीं। कोई प्रॉब्लम? ज्यादा पेन वगैरह? नहीं। थोड़ा बहुत जलन हुआ हल्का फुल्का? कुछ भी ऐसा नहीं लगा? तो गाइज आप लोग सुन लीजिए, कुछ भी इसमें प्रॉब्लम नहीं है, कुछ पेन भी नहीं होता है, और इतना अच्छा ट्रीटमेंट है, इतना अच्छे ट्रीटमेंट के साथ किया जाता है। ये मेरे पार्लर में, सौंदर्य ब्यूटी पार्लर रजौली, जो इतने अच्छे के साथ काम किया जाता है, कोई आगे भी आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। तो जिनको भी कान का, जो भी कान का होल बड़ा हो गया है, आप मेरा पार्लर आइए और ये ट्रीटमेंट करवाइए। थैंक यू।